जब एक बीज जमीन में बोया जाता है तो उसके अंदर एक छोटा सा शिशु पौधा होता है जो बढ़ने की प्रतीक्षा कर रहा होता है। जैसे ही नमी मिट्टी में गिरती है तो यह बीज के बाहरी भाग तक पहुंच जाती है। फिर बीज इस पानी को सोख लेता है जिससे बीज का बाहरी हिस्सा निकल जाता है। यह प्रक्रिया धीरे धीरे बीज के पोषक तत्वों को ऊर्जा में बदल देती है और इस ऊर्जा के साथ जड़ें धरती में नीचे की ओर खींचती हैं और पौधा सूरज की रोशनी की तलाश में ऊपर की ओर बढ़ता है।